नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो में बात करने वाले हैं Realme 2 के बारे में, जो कि भारत में लॉन्च हो गया है। जिसकी कीमत है 8,990 रुपये। दिल्ली में आयोजित एक लॉन्च इवेंट में Realme 2 स्मार्टफोन को लॉन्च किया गया। याद रहे कि इस साल ही Realme को Oppo के सब ब्रांड के तौर पर मार्केट में उतारा गया था। हालांकि बाद में Realme अलग कंपनी ही बना दी गई। वैसे कंपनी का नया स्मार्टफोन Realme 1 का अपग्रेड है। नए Realme 2 की अहम खासियतों की बात करें तो यह फ़ोन फेस अनलॉक फीचर, 4230 mAh बैटरी, ड्यूल 4G वोल्टाइल और 4GB रैम के साथ आता है। देखा जाए तो Realme 2 सही मायने में Realme 1 का अपग्रेड नहीं लगता, क्योंकि पुराने फ़ोन का 6GB रैम वाला वेरिएंट भी था, लेकिन इस फ़ोन में सबसे अधिक रैम 4GB है। इसके अलावा नए फ़ोन में स्नैपड्रैगन 650 प्रोसेसर का इस्तेमाल हुआ है। हालांकि इस फ़ोन में रियर पर फिंगरप्रिंट सेंसर भी है, जो कि Realme 1 में नहीं था। भारत में Realme की कीमत 8,990 रुपये से शुरू होगी। इस दाम में 3GB रैम 32GB स्टोरेज वाला वेरिएंट मिलेगा। 4GB रैम और 64GB स्टोरेज वेरिएंट को 10,990 रुपये में बेचा जाएगा। फ़ोन को भारत में फ्लिपकार्ट पर बेचा जाएगा। यह डायमंड ब्लैक, डायमंड ब्लू और डायमंड रेड रंग में आपको उपलब्ध मिलेगा। इस कीमत में स्मार्टफोन की सीधी भिड़ंत Xiaomi Redmi 5 और Nokia 3.1 जैसे हैंडसेट से होगी। ड्यूल सिम Realme 2 आउट ऑफ बॉक्स एंड्रॉयड 8.1 ओरियो पर आधारित कलर iOS 5.1 पर चलेगा। इसमें 6.2 इंच का HD डिस्प्ले है। यह 19:9 एस्पेक्ट रेशो वाला है। स्क्रीन टू बॉडी रेशो 88.8% है। हैंडसेट में ऑक्टा कोर क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 450 प्रोसेसर दिया गया है। ग्राफिक के लिए एड्रेनो 506 GPU इंटीग्रेट है। रैम और स्टोरेज पर आधारित दो वेरिएंट हैं, 3GB रैम और 4GB रैम। 3GB रैम में आपको मिलेगा 32GB वाला स्टोरेज, 4GB में आपको मिलेगा 64GB वाला स्टोरेज। Realme 2 काफ़ी बेहतरीन फ़ोन है। Realme 1 से तो काफ़ी अच्छे फंक्शन है Realme 2 में। अगर हम खास स्पेसिफिकेशन की बात करें, यानी मुख्य जो स्पेसिफिकेशन हमें है, डिस्प्ले है 6.20 इंच का डिस्प्ले, प्रोसेसर है ऑक्टा कोर, फ्रंट कैमरा है 8 मेगापिक्सल का, रैम है 3GB, iOS है एंड्रॉयड 8.1, स्टोरेज है 32GB, रियर कैमरा है 13 मेगापिक्सल और 2 मेगापिक्सल का, बैटरी कैपेसिटी है 4230 mAh। तो ये फ़ोन है अपग्रेड वर्जन है Realme 1 का, लेकिन Realme 1 से काफ़ी ज़्यादा स्पेसिफिकेशन आपको मिलेगी Realme 2 में। दोस्तों, इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।